वहाँ पे भी, हिप पे भी। हाँ लूज रखिए। once more। दर्द वाले रोगियों में सबसे ज़रूरी चीज़ है मैनुअल थेरेपी। जितना अच्छा रहेगा मरीज पे रिजल्ट उतना अच्छा रहेगा। तो कहीं भी जो कराए अगर कोई ट्रीटमेंट, सबसे ज़रूरी चीज़, सबसे अच्छा चीज़ फोकस करना है तो मैनुअल थेरेपी पे। दर्द वाले रोगी रहें उनके लिए सर्वाइकल, सियाटिका, रेटिकुलोपैथी, फ्रोजन शोल्डर, इन सब बीमारियों के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है मैनुअल ट्रीटमेंट। जो हाथ से करते हैं हम लोग, वो जितना बढ़िया जो करेगा उससे रिजल्ट उतना अच्छा आएगा।